नमस्कार सर, क्या नाम है सर आपका? नमस्कार जी, मेरा नाम है विजय कुमार। तो आपको सर मैं मिला था और आपने मेरे को बीमारी बताई थी। क्या प्रॉब्लम थी आपको? मेरे को ये सांस की प्रॉब्लम थी, दमा की। तो आपने जब दवा मेरे को दिया है, जब से तुलसी अर्क, तब से मैं बहुत, मुझको आराम है, बहुत आराम है। बहुत आराम है। तो आपको सिर्फ मैंने 345 रुपये की पंच तुलसी ही दिया था। हाँ, 345 आप बोले थे, फिर भी आपने मेरे से 300 अभी आप दे रहा हूँ 2 महीने बाद। तो आपसे आप मेरा रिक्वेस्ट है कि एक शीशी और मुझे आप ले आके दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल सर, आपकी जो बीमारी थी ये बहुत पुरानी दमे की प्रॉब्लम थी बहुत आपको। पुरानी। एक पंच तुलसी ने आपको ठीक कर दिया। तो हमारी कंपनी के जिन्होंने कंपनी ने ये प्रोडक्ट बनाए हैं उनके बारे में क्या बोलना चाहते हैं आप? उनके बारे में धन्यवाद, जो उन्होंने ऐसी दवाई बना रखी है जनता के लिए। सेवा का काम है, बहुत अच्छी बात है। तो मेरा यही है कि बनाते रहें, जो भी दमा की बीमारी है सबको आराम मिलता रहे। और बहुत अच्छी बात है। थैंक यू। भगवान से कृपा है, भोलेनाथ से। थैंक यू। हर हर महादेव। थैंक यू। थैंक यू। भगवान आपको जल्दी ठीक करे। मैं एक पंच तुलसी आपको और दे के जाऊँगा, ठीक है जी। जल्दी ठीक हो जाएंगे आप। ठीक। ओके, थैंक यू।